दोस्त, आज हम रोड रोलर यूज करना सीखेंगे। चलिए इसे फिक्स करते हैं। पहले पहिए, फिर इंजन, फिर सीट और कैबिन, एग्जॉस्ट फैन, फिर फ्रेम और आखिर में रोलर। ये हो गया फिक्स। चलिए चलते हैं और रोड रोल करते हैं। हम रोड रोल कर रहे हैं। ये हो गया। चलिए आगे चलते हैं और देखते हैं। हम रोड रोल कर रहे हैं।